हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस, आज का व्लॉग में मैं कोहिमा जा रहा है और कोहिमा में हॉर्नबिल फेस्टिवल एक्सप्लोर करेगा। तो अभी मैं फिलहाल दिमापुर थाईकू में है। अभी मैं मेरे सिस्टर को वेट कर रहा है। सो तो आज का मॉर्निंग का नाश्ता ये है, पोटैटो फ्राई चटनी है और राइस लेमन, और वहाँ पे भी सिस्टर का राइस है। तो पहले ब्रेकफास्ट करके और मूव कर लेगा। सिस्टर भी दौड़ दौड़ कर आ रहा है, अभी कोहिमा जाने के लिए रेडी है पूरा। Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's not fake to me now. I wanna wake up. So guys, finally we are here in Kohima. So Kohima पहुँच गया पेट्रोल पंप में, फ्यूल भी भरा दिया फुल करके, और अभी मूव करेगा किसामा की ओर। तो किसामा पहुँच कर प्रो हॉर्नबिल एक्सप्लोर करेगा आज। तो अभी मेरे साथ भैया है, और भैया कुछ बोला है खबर में। इनका चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक भी कर दीजिए। थैंक यू सो मच भैया, थैंक यू। तो यहाँ का व्यू का बारे में दिखाएगा आपको, यहाँ का व्यू कैसा दिख रहा है। तो अभी फ्यूल भर दिया, अभी यहाँ से मूव करेगा किसमत। अभी 21 किलोमीटर से और 21 किलोमीटर कवर करना पड़ेगा, तो जल्दी जाना पड़ेगा। यहाँ पर वहाँ पे पार्किंग की भी दिक्कत होता है, इसलिए जल्दी मूव करेगा। सो गाइस, फाइनली वी आर हियर इन द हेरिटेज विलेज। फाइनली चेकिंग इज डन, एंट्रेंस हो चुका है। अभी अभी जाएगा द हेरिटेज विलेज, सब व्यू करेगा, अभी एक्सप्लोर करेगा कैसा कैसा होता है। तो आगे में वीडियो भी बने रहे गाइस, तो देखेगा हॉर्नबिल फेस्टिवल एक्सप्लोर करेगा। सब लोग आ रहे हैं यहाँ पे, सब एक साथ रुके जाएगा और एक्सप्लोर करेगा द 16 ट्राइब्स ऑफ नागालैंड। हियर इज द डिमासा ट्रेडिशनल अटायर। डिफरेंट ट्राइबल्स का मुरुंग एक्सप्लोर करेगा अभी, तो कैसा है उन लोग का ट्रेडिशनल लिविंग स्टाइल, कैसा रहता है पहले पहले में और अभी भी कैसा रहता है, वो सब एक्सप्लोर करेगा। समथिंग लाइक दिस, फर्स्ट वील स्टार्ट विद द कचारी मुरुंग। हेलो, दिस इज डिमासा ट्रेडिशनल अटायर एंड दिस इज मैच ट्रेडिशनल अटायर ऑफ वुमन ना लेडीज, कैन यू प्लीज विजिट ना। तो अभी देखिएगा कचहरी नोटरंग में कैसा होता है। दिस इज अ ट्रेडिशनल बैग, वी कैन से कैरी बैग। व्हाट्स योर नेम? सो हर नेम इज मोनिका, शी इज कचहरी मैच कचहरी ना, शी इज मैच कचहरी एंड शी विल एक्सप्लेन अबाउट दिस ट्रेडिशनल टूल्स व्हिच वी यूज इन द एंशिएंट टाइम्स ना। तो कैन स्टार्ट फ्रॉम हियर। All these tools are used in agriculture purpose. Okay, okay, agriculture purpose, na? Yeah. This is used for farming. In earlier days, we used to like do our livelihood earning by these tools. Okay. All this is used for farming purpose. Okay. And this is? This is known as jekari, which is here. Okay. This is used for fishing, I guess. Yes, this tree is used for fishing purpose. Okay. And this is used for. This is used for weaving. And what is this? This is used as a basket. We today we like today's generation we use basket for drying things. Okay, okay. So in earlier days we use this sandara for drying things. Okay. And this is used for cleaning rice. Rice, na? So and this is our traditional attire. And this is match kachari traditional attire, na? And what about this coat? This is also match kachari. Okay. And all this is dimasa. Okay. Dimasa attire. And what is this? This is rice wine. Rice wine, na? 1 year old. 1 year old. Made from sticky rice. Okay, okay. This is usually made with fermenting process, na? Yes. Okay, okay. And all those tools. This is instrument. For playing music, na? Yes. Okay. And these are all dimasa. Yes.
instrument, no? What is this basket used for? This is used in the process of making rice beer. Okay. And all those are photo or just for? This you will find in Dimapur. Okay, Dimapur, na? Yes. This place is known as Rajbari. Rajbari, okay. The ruins of Kachari Kingdom. Okay, and what is this? This is a musical instrument. Karam, Pudung. Okay, it's played like this. Actually, yeah. They play different style, but I don't know how they play. Okay. I just know. nice instrument. So it's done like something like this. Maybe something like this. They used to hold something like this here, okay. And then they used to play like this. Okay. With finger, na? Yeah, with finger. So finger use karke wo iska music banata hai, music create karta hai. This is Lokhai. Thank you so much, miss, for your precious time. Yeah, very quick. Khana kha rahe hai. Kya kaise? Chicken khatam. Chicken with rice. Rice. Okay. Nice. Match kasari na idu to. Match kasari traditional khata hai. This is Dimasa. Looking very pretty. खेते खेते अजय क्या कर रहे हैं समर इधर में इधर में घूमने के लिए आया जगह देखने के लिए आया अंदर देखेगा क्या कर रहे हैं अंदर पे तो साफ सफाई चल रहा है मुझे जानो खाना भी बना रहे हैं दिस इज तिमासा कचरी का सब मीट वगैरह बना रहे हैं हम ना दोस्त तो यहाँ पे कुछ ऐसा है साफ सफाई चल रहा है अभी तो और बाहर में तो कुछ ऐसा है तो यहाँ पे है जुदीमा विच इज वन ईयर ओल्ड स्टिकी राइस बियर है और यहाँ पे सिल्कवर्म ड्राई फ्राई सिल्कवर्म एंड ऑल दो सर सम तिमासा ट्रेडिशनल क्यूजिन यहाँ पे भी राइस बियर हेलो ये कितना है 50 रुपीज आई थिंक शुड बी ट्राई मसी एक पीस एक स्टिक दें मसी स्टिक भी ओके सो गाइस आई हैव गॉट दिस I'll try this one. It's very crunchy. Perfectly good. Try again. Just give it a try. Just give it a try. This is silkworm. Try it good. Try it. तो हेलो सो दिस इज रेंगमा ना रेंगमा ट्राइब और जो ट्रेडिशनल है ना अपने यहाँ ना ओके वेरी ब्यूटीफुल व्हाट ऑफ यू कैन यू विजिट इनसाइड सो अभी मैं अंदर आया रेंगमा ट्रेडिशनल किचन में यहाँ पे सब ट्रेडिशनल फ्रूट्स तो यहाँ पे मीट ड्राई किया हुआ है रेंगमा किचन में कुछ ऐसा होता है पोर्क ड्राई कर रहे हैं फायर पे स्मोक करके और तो यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है मतलब पता नहीं ये क्या है मगर कुछ लिखा हुआ है सो गाइस नाउ विल विजिट द डिफरेंट मोरंग डिफरेंट टाइप ऑफ मोरंग एक्सप्लोर करके और क्या क्या मोरंग है डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का सो अभी तो सुमी ट्रेडिशनल मोरंग पे आया है
अंदर जाके एक्सप्लोर करके कैसा दिखता है। हेलो, तो आंध्र पे ऐसा ऐसे ही राइस बनाते हैं, मतलब ग्राइंड करके हीट करके ना, अंदर पे कुछ ऐसा है सब। ब्रो आप क्यों बनाए सर? हाँ परफेक्ट ब्रो, बोले ओके ट्रेडिशनल स्टाइल ना, वेरी ब्यूटीफुल। This is the traditional ornaments of Sumi tribe. Yeah, baby. Excuse me, can you please say something about this? The kila is it? Hey, semala is it? Kya karna use kare the? Special. Rice can dali. Kya bolle na? Thank you so much. तो ये चीज़ जो है कैरी बैग जैसा इस्तेमाल किया जाता है, इसमें राइस वगैरह कुछ भी कैरी कर सकते हैं जब काम करने के लिए जाते हैं। सो दिस इज अर्जुन मोरंग, उन लोग का मोरंग कुछ इस तरह दिखता है, अंदर पे ऐसा है। अंकल इतनी तो अपने ना ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट ना आउला ना एकदम। सो ये तो आउट ट्राइब का ट्रेडिशनल इंस्ट्रूमेंट है। सो दिस इज मेड ऑफ फायर, ऐसा कुछ म्यूजिक साउंड होगा। दिस इज सुंग कॉन्ग आओ लॉन्ग ड्रम, ये है आउट ट्रेडिशनल ट्राइब का ड्रम, लोक ड्रम, कुछ म्यूजिक बजाने के लिए ना, ये अलार्म करने के लिए। ओके ओके, अंदर पे कुछ ऐसा दिखता है अंदर पे। सो बेसिकली दिस इंस्ट्रूमेंट इज यूज फॉर अलर्टिंग, व्हेन एनिमी जब आता है तो इसे यूज़ करता है अलर्ट करने के लिए। सो इसको अभी जो बजाए ना ऐसा बजाएगा, सो दैट उन लोग का सिपाही अलर्ट हो जाएगा। बहुत यूनिक और ट्रेडिशनल मोरंग एक्सप्लोर करने को मिल रहा है, पहली बार एक्सप्लोर कर रहे हैं, बहुत यूनिक है गाइस। इन दिस हेरिटेज विलेज 16 ट्राइब्स का मोरंग है, मैं फुल तो कवर नहीं कर पाएगा लेकिन जितना हो सके उतना दिखाएगा। और तो बहुत